हाय ऑल देयर, वेलकम और वेलकम बैक टू माय चैनल कुमुद्स व्लॉग्स एंड फन। और आज के इस वीडियो में मैं करने वाली हूँ स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2। जब मैंने पार्ट 1 किया था तो बहुत ज़्यादा मुझे रिक्वेस्ट आई थी कि आप पार्ट 2 भी करिए। 10 मिनट स्नीजिंग चैलेंज था वो। अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर के चेकआउट करिए मेरे चैनल पर, और ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगा स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 1। तो पार्ट 2 के लिए मैंने यहाँ पर बताती हूँ आपको मैंने क्या क्या लिया है। थोड़ी सी डिफरेंट चीज़ें ली हैं पार्ट 1 से। यहाँ पर मैंने लिया है ये पेपर नैपकिन, और ये ली है मैंने लाल मिर्च। पहली वाली में मैंने हरी मिर्च ली थी। और ये मैंने लिया है यहाँ पर ये गरम मसाला। ये गरम मसाला बहुत ज़्यादा तीखा है। और ली है यहाँ पर ये ग्रास ये देखिए ताज़ी ताज़ी घास है में। और इससे मैं करूँगी अपना स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले मैं लूँगी घास। बहुत लंबी घास है ये। बहुत गुलगुली हो रही है। इसको तोड़ लेती हूँ मैं क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी है ये। आँखों से आंसू आने लगे लेकिन छींक नहीं आई अभी। और मुझे ज़ुकाम नहीं है। ये अंदर गई ना मेरे नाक के, तो मुझे ऐसा लग रहा है जैसे ज़ुकाम है, पर मुझे ज़ुकाम है नहीं अभी। आ गई। बहुत ही कर्री वाली चीख आई इससे मुझे। तो घास से हो गया। नेक्स्ट आइटम यूज़ करते हैं। मैं लेती हूँ ये गरम मसाला। ये देखिए बहुत तीखा है गरम मसाला। मैं सब्जी में डालती हूँ ना तो भी बहुत तीखा रहता है। आते आते रुक जाती है। नाक में ऐसे हो रही है ऐसे गुलगुली सी होती है ना वैसी। तगड़ी वाली आएगी। थोड़ा टाइम ले लेकिन आएगी तगड़ी वाली।
अच्छा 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 oh god लास्ट टाइम मैंने फेस कर किया था तो बहुत से लोगों ने कहा था कि फेस का मत करिएगा, तो इसीलिए और सर हो गया मेरा चीख चीख के। और ये बिल्कुल ओरिजिनल वाली है, मैं बिल्कुल एक्टिंग नहीं कर रही हूँ, आप लोगों को भी समझ में आता है कि कौन एक्टिंग करके छींक रहा है और कौन ओरिजिनली छींक रहा है। तो मेरी तो एंड बच गई है। और ये मैंने सेम टी शर्ट पहनी है आज अपने पार्ट 2 में। पार्ट 1 में भी मैंने सेम टी शर्ट पहनी थी, तो आपको इजीली मिल जाएगी, इसीलिए मैंने जानबूझकर सेम टी शर्ट पहनी है। और ये गरम मसाला तो बहुत ज़्यादा गरम है यार। बहुत आ रही है अभी आ रही है। सकता ही आ रही है पर क्या पे आके गायब हो जाती है। सर घूम गया। लेट मी फोकस। ओके, तो अब मैं लाल मिर्च लेती हूँ। इसको तोड़ के लेती हूँ। बहुत तीखी है तो मैं इसे नाक में ले लिया। वे खाने के लायक तो बची नहीं है। चलिए ओके, सो अब अपने लास्ट ऑप्शन से ट्राई करते हैं, पेपर नैपकिन से। देखते हैं किससे आती है। नहीं, मिर्ची बहुत ज़्यादा तीखी थी, नाक पे लग गई है, मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है।
आ गई। अच्छा अच्छा अच्छा। गॉड ब्लेस मी। ओके, सो मैंने अपना चैलेंज कंप्लीट कर लिया है। बस मिर्ची से थोड़ी दिक्कत हुई मुझे आने में, मिर्ची लग गई मेरे नाक पर, ऑलमोस्ट आने वाली थी पर नहीं आई, और बाकी सब चीज़ों से तो आ गई, और घास से तो बहुत अच्छे से आई। ये देखिए। तो चलिए, आपको अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट करके बताइए कि आप नेक्स्ट चैलेंज क्या देखना चाहते हैं, और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर। ओके, तो चलिए नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, बाय बाय।